फाजिलका बनिया खड्डिया का शहर तुहानू अज दिखाण जा रहे हैं फाजिलका तो ग्राउंड रिपोर्ट की हालात ने फाजिलका दे जी। नमस्कार दोस्तों, मैं संजय डूमड़ा आरबी लाइव मीडिया तुहाडा स्वागत करता। तो मैं इस टाइम मौजूद हाँ फाजिलका सलीम शाह रोड से, जिथे तुसी तस्वीरां दे विच देख सकते हो फाजिलका सड़कां दे हाल, जो कि खड्डे पैदा हो चुके ने, वड्डे वड्डे खड्डे। उत्थे ही गल करिए सरकारां दी, अकाली बीजेपी की सरकार रही, उस तो बाद 5 साल कांग्रेस की सरकार रही, तो हुण लगभग 10 महीने पूरे हो चुके ने आम आदमी पार्टी की सरकार बनी नूं। फाजिलका का विकास त्यों दा ज्यों है, की कहना लोगों का तुहानू असी लाइव जिहड़ी की ग्राउंड रिपोर्ट दिखावांगे। फाजिलका सलीम शाह बाजार तो शुरू करांगे, वाण बाजार होंदे हुए लेबर चौंक, रखा राम हलवाई चौंक, ऐसे तरह होर जिहड़े जिथे सड़कां ते खड्डे बने हुए ने, आवाजाई करने वाले लोगों के लिए समस्या पैदा हो चुकी है। तुहानू लाइव तस्वीर दिखावांगे अज आरबी लाइव मीडिया के ग्राउंड रिपोर्ट के नाल। हाँ जी, की नाम है पता? मेरा नाम राजन कुमार है जी। बाजार जी सलीम शाह रोड है, सलीम शाह बाजार है। सड़क नू काफी टाइम हो गया, 15 साल हो गए बनी नू, और उस तो बाद वेख लो हुण सड़क दी की हालत है। ते इत्थे रोज आए दिन एक्सीडेंट होंदे ने, ते मसां ही बजदे ने बंदे। कल परसों ही एक बंदा इत्थे डिग्गया, उहदा सारा मूंह डिग्गया थले, ते मूंह थले वज्जिया ते सारा खून खून हो गया बंदा। उहनू चक के होस्पिटल लै के गए हैं, ते बाकी हुण पता नहीं हुंदा की बणिया विचारे दा। छड आए सी उहनू, ते आ रोड दा बहुत ही बुरा हाल है, सारी सड़क ही टुट्टी पई है काफी टाइम दी। प्रशासन ध्यान देवे, मतलब कमेटी च भी कहा एक दो वारी, मतलब कल दी कोई सुनवाई नहीं होंदी पई। सड़क की कम है, मेडिकल स्टोर है जी। ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਲਕ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਜਾਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਗਈ? ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਸਰ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਬੰਦੇ, ਤੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈਗੀ ਅਜੇ। ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਪੈਂਚਰ ਪੁੰਚਰ ਵੀ ਲਵਾਏ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਬਾਰਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਜਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਜੇਕਰ ਮੰਨ ਲਓ ਹੁਣ ਵੀ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਐਕਸ਼ਨ ਹੋਣਾ? ਸਰ ਤਰਨਲ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕਮੇਟੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਕਵਾਂਗੇ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਮਤਲਬ ਗਏ ਆ ਕਹਿਣ ਵਾਸਤੇ, ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਤਰਨਾ ਲਾਣਾ ਪਏਗਾ ਸਰ ਸਾਨੂੰ ਦੁਕਾਨਾਂ ਵਾਲੇ। ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸਰ, ਮਤਲਬ ਆਏ ਦਿਨ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਰੋਡ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਇਸ ਟਾਈਮ, ਤੇ ਮਤਲਬ ਮੇਨ ਰੋਡ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ, ਤੇ ਆਵਾਜਾਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਆਏ ਦਿਨ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇਗੇ। ਤੇ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਧਿਆਨ ਦੇਵੇ ਇਸ ਰੋਡ ਦਾ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਮੇਟੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ, 15 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਰੋਡ ਬਣੀ ਨੂੰ, ਤੇ ਆਵਾਜਾਈ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਲੰਘਦੇ ਟੱਪਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਸਾਰੀ ਰੋਡ ਖਰਾਬ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਸ ਟਾਈਮ, ਵਾਣ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ? ਗਰੀਸ ਸੇਵਾ ਸਲੀਮ ਸ਼ਾਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸੜਕ ਦੀ ਹਾਲਤ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਤੇ 2009 ਚ ਬਣੀ ਹੈ ਲਾਸਟ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ, ਪਰ ਉਦੋਂ ਸਾਡੇ ਗਲੋਤਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੇ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਦੇ ਉਹ ਗਏ ਚਲੇ ਦੱਸ ਲਓ ਸੜਕ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਆ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਡਿਵਾਈਡਰ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਬਣੇ ਬਣਾਏ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਵੀ ਨਵੇਂ ਬਣਾਉਣੇ ਆ, ਤੇ ਨਵੇਂ ਤਾਂ ਕੀ ਬਣਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਪੁਰਾਣੇ ਦੇ ਗਏ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ, ਥੱਲਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ, ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਆ? ਰੋਜ਼ ਡਿੱਗਦੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ, ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਕੋਈ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਮੂੰਹ ਧਿਆਨ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਖੱਡੇ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗਿਆ, ਖਤਮ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅਕਾਲੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਰਹੀ, ਫਿਰ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਕਾਰਜਕਾਲ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ 10 ਮਹੀਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਸਰਕਾਰਾਂ? ਸੁਣਨ ਲਈ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਵਿਕਾਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਫੰਡ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਵਿਕਾਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿੰਨੇ ਹਾਲਤ ਨਾ ਆਇਆ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਵੀ ਫੰਡ ਆਇਆ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ, ਤੇ ਆਵੇਗਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਆਕਾਸ਼ ਵਰਮਾ ਜੀ, ਸਲੀਮ ਸ਼ਾਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤੇ ਸੜਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਮਤਲਬ ਕਈ ਵਾਰ ਇੰਨੇ ਨੇ 2-2 ਫੁੱਟ ਦੇ ਖੱਡੇ ਪਏ ਹੋਏ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਲਿੰਗ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਰ ਭਰ ਕੇ, ਕਿਉਂ ਰੋਜ਼ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਡਿੱਗਦਾ ਕਦੇ ਕੋਈ ਡਿੱਗਦਾ ਜੀ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਡਿਵਾਈਡਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪੱਟੇ ਹੋਏ ਆ,
इन्होंने कहते हाँ जी रिपेयर करते हैं पर एक बार सारे छिल के रखते पर उस तो बाद इन्होंने कोई ना तो रिपेयरिंग हुई ना कुछ उम्मीद उम्मीद पे रह गए तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा जी कहते तो सी करवावे वो करवावे पर हाले तक सानू कोई नज़र नहीं आ रहा अखबारों में आता भी ये करवाता वो करवाता ये फंड ली इन्ने पैसे आ गए वो कराते पर शहर च कोई नज़र नहीं आ रहा भी कितने विकास होया कितने नहीं होया मतलब हल किया जाए ठीक है दूजे नंबर ते जिहड़ा हैगा सारियां जिहड़े डिवाइडर हुण सारे डिवाइडर टुटे पए आ और जड़ियां सड़कां हैगियां ने ओह भी सारियां मतलब दोबारा तो तैयार कीतियां जाण जी तुहाडा की नाम है जी मेरा नाम है नरेश कुमार वर्मा श्रीम शाह बाजार दा रहण वाला जम्मिया पले इत्थों दा जी आ सड़कां ने मेरी जिंदगी नाल दो तीन वारी बनियां होईयां मेरी उम्र 60 साल दी हो चुकी है तीन वारी मेरी लाइफ विच जिहड़े ने देखियां ने ते इह बनी नूं अज भी सब होई गई 2009 दी बनी के 8 दी बनी है खड्डे मैं खुद बाजार पुछ लो जड़े खड्डे ने मैं खुद भरना जड़े खड्डे ने देख लो मेरा आगे खड्डिया मैं खुद भरना सारा बाजार गुआ है मैं एक काम करना चाहना क्यों कोई किसी बुजुर्ग आ गए कोई डिग ना जाए क्यों चोट वजे कि बुजुर्ग डिगेगा तो कोई आनी है नुकसान बहुत होंगे लेकिन डिवाइडर पट्टे पे देखो जी सामने कमेटी अगे दरखास्त करने एक तो पर्चे ला जाओ इन्हें पैसे वटो तो आ सड़क बना दो आप चोट की बेनती है प्रशासन ने गई इट्टा ले तोड़ ले दिते ने इट्टा रह गई ने तो इन पर्चे डिवाइडर दौड़ी कौन बन रही सब सिंगल ही बहुत अच्छी है लेकिन पर सड़क बना दो कभी कोई नुकसान ना हो बस वे बड़ा बुरा हाल खड़े खड़े में देख लो माड़े जे देखो मैं बंदा हाँ नहीं मैं बंदा हाँ ना देखो खड़े की हाल है आओ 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 इधर इधर आओ आ देखो आए आए गल देख लो माड़े देखो आ देखो आ चलो आयो तेरे गंदगी गंदगी में लो ये साड़ा प्रशासन है आ साड़ा प्रशासन है सफाई व्यवस्था आ देख लो आ कोल ही है अगर चले जाओ खड्डे आ खड्डे भरे मेरे भरे नहीं ये खड्डे मेरे भरना चुक के आ देख लो आ देखो आ देखो गंदगी आ देखो माड़े ये साड़े प्रशासन ने गंद मचेगा की होगा कई जन मिन्नता करने बब्बा यार प्लीज प्लीज सफाई तो कर दो मिन्नता कर के काम करवाया तो की करवाया जिम्मेवारी तो इन्होंने आपकी है करवा कमेटी सरकार असि प्रशासन अगर यही बेनती करने मुस्लिम कमेटी यही बेनती करने प्लीज रिक्वेस्ट है जोड़ के आ सड़क बना दें डिवाइडर पट्टिया लै गए सबू बनने की लड़ नहीं है अल्टा पे पैसे बेचन प्लीज ये बना टैक्स लेंदी सरकार लेंदी लेंदी है रोड लेंदी किस लेंदी है जे जे पब्लिक सहूलत ही नहीं हैगी टैक्स किस लेंदी है ਟੈਕਸ ਕਿ ਕੀ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਦੱਸ ਸਮਝਣ ਨੂੰ ਲਿਆ ਦਿਓ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈਗਾ ਹਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਰੋਡ ਟੈਕਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਆਪਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਰੋਡ ਟੈਕਸ ਕੀ ਦੇਈਏ ਸਾਰੀਆਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਪਈਆਂ ਸੜਕਾਂ ਹੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ ਯਾਰ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈਗਾ ਆ ਦੇਖੋ ਮਾੜੇ ਦੇਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਆ ਦੇਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਰੇ ਅਰੇ ਆ ਦੇਖੋ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗ ਦੇਖ ਅਰੇ ਆ ਦੇਖ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਦੇਖਣੇ ਖੱਡੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਨਾ ਦੇਖੋ ਜੀ मैं बंटी सचदेवा वार्ड नंबर 21 का वार्ड इंचार्ज आम पार्टी तो साढ़े इतने ऑफिस से आदा पूजा लुथरा सचदेवा के नाल ही शॉप है सलेमशाह रोड की तो पिछले काफ़ी टाइम तो इतने सू देखने ही काफ़ी टाइम हो गया इतने बहुत दिक्कत है क्योंकि इतने चार सड़क निकल दिया ने जी घंटाघर में जाती है सलेमशाह रोड में जाती है तो आदर्श नगर में जाती है तो इतने बहुत सारे खड्डे ने 15 साल हो गए कोई ध्यान नहीं दिता गया
हम पिछे असं कमेटी गए थे अधिकारियों को कहा कि एक बार आके विजिट करो, पर सवाल ही नहीं पैदा होता कि इतने पैर भी रखन। प्रधान जी भी इतों लंघते हैं, उन्होंने भी पता है कि हम पिछे सरकार उन्होंने भी रही है, उन्होंने भी कोई ध्यान नहीं दिता। उन्हें इस बार सरकार आम पार्टी गई है, उन्हें अभी पिछले कमेटी च दोबारा एप्लीकेशन दी है। पीओ साहब ने कहा एक बार विजिट करो, इतों का बहुत बुरा हाल है। इतों है नहीं वाहन बाजार का, कोले रोड का, कई चार रोड ने, उन्हें अर्बन डिवेलपमेंट च कई रोडा पै गई ने, कई पेंडिंग ने। हम पिछले तीन रोड पै चुके हैं पेंडिंग ने, असं उन्होंने कहा जी वो पाजन आ भी पा दो, इनका भी हल करो, इनका हल भी जल्दी होएगा, उम्मीद है इन्हों का हल जरूर होएगा। तो जिन्नी तक नहीं होंगे तो पैच वर्क करा देने करी, चलो किसी का कोई नुकसान ना हो। कटारिया साहब की कहना चाहोगे रोड नू लेके, जिस तरह सड़क के हालात बने हुए? रोड जी काफ़ी टाइम से टुटी पई है, सरकार का इस पर ध्यान तो कोई है नहीं क्या? सारे शहर के रोड की सड़कें खराब ने, तो असी तो किन्ने मते पाते, जो तो मता पाई अगला मता होता जी कैंसल करना हो तुमने काम देगा। वाइफ भी जे कि पार्षद है तोड़े वालों भी इतों जरा कि आवाजाई की जाती है, तो की देखते हो कि जरूरी है इस सड़क का निर्माण करना? फाजिलका शहर की मुख्य सड़क है, फाजिलका वासियों वास्ते पहल आधार से कम ही करने वाले विकास में। कमेटी के आवाज उठाई जाएगी? आवाज पहले ही उठाई गई है, हूँ भी उठाई जाएगी। असी सरकार के साडे MLA साहब को बेनती कर रहे हैं, तुम सा संयोग करो कमेटी का, तो शहर के विकास के काम पहल आधार से करो। पहला तो भी सरकार रही है, फिर कांग्रेस की सरकार रही है, तो हम जी तीसरी सरकार आप कहती आम आदमी पार्टी की है, तो की लगता है भी कितने कमी कितने है, क्यों नहीं कम हो पा रहा? साड़ी सरकार PC पाई गई थी, उस मगर सरकार कांग्रेस की आई है, उन्होंने कोई ध्यान नहीं किया। हूँ भी असं बेनती कर रहे हैं, चल हूँ बन के नाम है तो केड़ा बाजार दे तुसी रहन वाले? मेरा नाम है सोनू शर्मा जनाब। ते केड़ी मार्केट है जी? वान बाजार फाजिलका जी। की मांग करदे हो जो ये सीवरेज दे? सड़क बननी चाहिए जनाब जी, इंदी सड़क बननी चाहिए, ये जड़े खड्डे ने ये बहुत ने सारे, ते कई कारां दे एक्सीडेंट भी होंदे ने जी, टेढ़े हो जांदे ने, मतलब जिवें थल्लों वजदे ने जनाब जी। किन्ने समय तो ये परेशानी आ रही? काफ़ी साल हो गए गुरु जी, 3-4 साल हो गए, वोटा लैन कही दी है जी, उन्होंने दसी दे महाराज जी, और जिम्मे अगले वोटा लैके हाथ जोड़ के अगे हो जाते ठीक है सर। ਸਾਡਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਬਿੱਟੂ ਕੋਕੜ ਜੀ, ਵੇਰਕਾ ਪੁਆਇੰਟ ਵਾਲੇ, ਵਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ।
किस तरह की दिक्कत आ रही है? और दिक्कत तो सिवरे बड़े उच्चे ने जी, इनकी बड़ी परेशानी है, बहुत ज़्यादा परेशानी है। कई कई हादसे भी हो गए ने, इनकी वजह नाल टुट भाजी बड़ी हुई है जी। सड़क सारी टूटी पी, वाहन बाजार से बुरा हाल है, बांके दिहाड़े हुए पे ने जी। जो वोटा लैनी उदो तो हाँ कर देंगे, बाद च कोई नेड़े नहीं आता जी। सड़क की गल करिए, कदों बनी थी आज तो पहला? यह सड़क बनी हो गए 15-20 साल जी, वो तो बनी। उस बाद किसी ने आके पूछा नहीं, वेखो बुरे हाल हो, खड्डे मचे पे सड़क है, खाले बंद, खाले सारे बंद ने जी, खाले कदे साफ नहीं हुए जनाब, कोई ध्यान नहीं देंगे उधर जी। कमेटी गए नहीं तुसी कदे, कोई कंप्लेंट कीती हो? कीती, कोई असर नहीं होंदा जी, कोई असर नहीं होंदा। प्रधान नु भी किया जी, कोई असर नहीं होया। की अगो रिप्लाई की मिलिया सी? ओने माड़ा पुत्र नाले उधर ठीक खुलाते ने, उन्हें पूजा लुथरा ने जी, बाकी तो कुछ कोई हाल नहीं किसी का भी। उन्हें एक बार नाले खुलाए जरूर ने बेचारी ने, बाकी तो ना बिच वोटा वाले तो कहते बड़ा बड़ा कुछ करा देंगे, बाद च कोई नहीं आता जी। मैं नरेश ठकराल, राजा सिनेमा रोड ठकराल का पी हाउस। असी प्रशासन तो मंग करने आ सीवरेज का हालात वेखो, कोई व्हीकल लंघता है, कदे लड़कियां डिगदियां ने, कदे एक्टिवा डिगदा है, कदे कोई ट्रक फस जाता है, ये बहुत बुरा हाल है, इसे सुधारा जाए। कितने समय तो यह परेशानी आ रही है? ये साल सवा साल हो ही गया जी। कदे कमेटी कोई शिकायत या कोई लिखती शिकायत दी? नहीं जी, बड़ी बार क्या कमेटी वाले आते हैं, कोई सुनाई तो है नहीं। की कहते कि नहीं जो साढ़े वालों आपकी जी समस्या हो जाएगा जी, हो जाएगा, करन तो कोई आ नहीं रहा। हुण की मंग करते हूँ? मंग करने ठीक किया जाए ताकि किसी का जानी मानी नुकसान ना हो। कि रोड है? ये राजा सिनेमा रोड, न्यू ठकराल कापी हाउस, फाजिलका। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਗਏ ਹਾਂ ਜੀ, ਵੈਸੇ ਕਮੇਟੀ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਖਬਰਾਂ ਵੀ ਲਵਾਈਆਂ ਆਪਾਂ ਅਖਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਈਓ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਖਬਾਰ ਵੀ ਖਬਰ ਵੀ ਆਈ ਸੀ ਵੀ ਜੋ ਫੰਡ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸੜਕ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸਾਡੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਵੀ ਹਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਟੱਪਣਾ, ਨੌਜਵਾਨ ਵੀ ਟੱਪਣਾ, ਬੱਚੇ ਨੇ ਟੱਪਣਾ, ਵੀ ਡਿੱਗਣ ਤੋਂ ਬਚੇ, ਠੰਡ ਦਾ ਮੌਸਮ ਹੈ, ਵੀ ਇਹ ਨਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਸ ਸੜਕ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਅੰਕਲ ਜੀ, ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਸੜਕ ਬਣੀ ਸੀ? ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਹੀ ਗਏ 10 ਸਾਲ ਜੀ, 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਣਾ ਦਾਂਗੇ ਫੰਡ ਆ ਕੇ ਬਣਾ ਦਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਸਰ।
ਨੇ ਸੀਟਕ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਰੱਖਾ ਰਾਮ ਚੌਂਕ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ। ਆਹ ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ ਸਰ, ਸੜਕ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਸੜਕ ਸਾਰੀਆਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਸਰ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ, ਮਹੀਨੇ ਡੇਢ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਣਗੇ ਉਹਦਾ ਕੌਣ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲਏਗਾ? ਸਰਕਾਰ ਲਊਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲਈਏ ਜਾਇਜ਼ਾ? ਰਾਜੇ, ਕੰਮ ਤਾਂ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਹੈਗਾ ਸਰ। ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ। ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਫੋਨ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਮਹੀਨੇ ਡੇਢ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਮਹੀਨੇ ਡੇਢ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਜੇ ਟੈਂਡਰ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ, ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸਰ ਲਾਰੀ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਸਾਨੂੰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਅਤੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦਾ ਵੀ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਇੱਥੇ। ਇੱਦਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਬਈ, ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ। ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਟੈਂਡਰ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਬਟ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੀ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ ਕੰਮ ਕਮੇਟੀ ਦਾ। ਕਮੇਟੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ, ਕਮੇਟੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਕੰਮ MLA ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਆਰਡਰ ਦੇ ਦੇਣਗੇ ਉਦੋਂ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਅਸੀਂ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਸਰ ਕਿ ਆਹ ਸੜਕ ਦੇ ਹਾਲ ਹੈ, ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਕੋਈ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਸਰਕਾਰ ਇਹਦਾ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲਊਗੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਕਰੋ ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ, ਕੋਈ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪਊਗਾ। ਇੱਦਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਈ ਜਾਣਗੇ, ਰੋਜ਼ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ, ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰਵਾਹ, ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰਵਾਹ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਹੋਣੀ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਇੰਨੀ ਤਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਤਾਂ ਪਰਵਾਹ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਰਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ। ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਹਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ? ਸਪੇਅਰ ਪਾਰਟ ਦਾ ਜੀ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜੋ ਸੜਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ? ਸੜਕ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਾਂ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੀ ਹੋ ਗਏ, ਕਹਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਟੁੱਟੀ ਪਈ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਕੁ ਮੀਂਹ ਆ ਜਾਵੇ ਪਾਣੀ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਡਿੱਗਦੇ ਹੈਗੇ, ਰੋਜ਼ ਹੀ ਚੱਕੀ ਦੇ ਇੱਥਾਂ। ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਜੀ। ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ, ਕਮੇਟੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ। ਬਸ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਦੋ ਜਣਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਜੀ, ਬਣ ਜਾਏਗਾ, ਉਸ ਵਧਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਗੇ। ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਸੁਧਾਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਟੁਰਨ ਫਿਰਨ ਵਾਲੇ ਨਾ ਡਿੱਗਣਗੇ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦੇ ਡਿੱਗਦੇ ਆ, ਬੱਚੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ ਸੱਟ ਪੇਟ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਲੱਗਦੀ ਹੈਗੀ। ਕਿਹੜੀ ਰੋਡ ਹੈ? ਮਹਿਰੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਜੀ। ਕਿਹੜਾ ਚੌਂਕ? ਰੱਖਾ ਰਾਮ ਦਾ ਚੌਂਕ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਾਮ ਸਰੂਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ। ਕਿਹੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਜੀ? ਇਹ ਆਪਣੇ ਰੱਖਾ ਹਲਵਾਈ ਚੌਂਕ, ਮਹਿਰੀਆ ਬਾਜ਼ਾਰ। ਕੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਰਹੀ ਹੈ? ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੀ, ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਡਿੱਗਦੇ ਨੇ ਜਵਾਕ, ਲੋਕ ਵਿਚਾਰੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਡਿੱਗੇ ਇੱਕ ਸਰਦਾਰ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨੂੰ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ? ਕਮੇਟੀ ਹੁਣ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੱਕ ਗਏ ਨਹੀਂ? ਪਹਿਲਾਂ ਦੋ ਦਿਨ ਗਏ, ਪਹਿਲੇ ਗਏ ਉਸ ਤੋਂ। ਜੀ ਸਰ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੀ ਹੈ ਖੱਡੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਾਫੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਖੱਡੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ, ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ, ਆਵਾਜਾਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਸਮੱਸਿਆ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਇਸ ਬਾਬਤ ਅਸੀਂ ਟੈਂਡਰ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਵਰਕ ਆਊਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ, ਰਿਪੇਅਰ ਦਾ 24 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਐਸਟੀਮੇਟ ਸੀਗਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਵਰਕ ਆਊਟ ਜਾਰੀ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਜਲਦੀ ਵਿਦ ਇਨ ਵੀਕ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਰਿਪੇਅਰ ਦਾ। ਸਰ, ਕਾਫੀ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਸ ਸਰ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਫੰਡਸ ਜੇ ਨਵੀਂ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਫੰਡ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਏ ਜਾਣਗੇ, ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਦਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਐਸਟੀਮੇਟ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਜਰ ਸੜਕਾਂ ਦੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟੈਂਡਰ ਜਾਂ ਮਤੇ ਪਾਏ ਗਏ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਸੜਕਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ? ਇਹਨਾਂ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਪਹਿਲਾਂ ਮਤਾ ਨਹੀਂ ਪਾਏ, ਇੱਕ ਦੋ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਸੀਗੇ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਕੰਮ ਜਿਵੇਂ ਫੰਡਸ ਕਰਕੇ ਪੈਂਡਿੰਗ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਫੰਡ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਗੇ ਉਹ ਕੰਮ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਫੰਡ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਮਤੇ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ।
जी प्रधान जी, फाजिलका के तमाम सड़कों के खड्डे जो कि काफ़ी वे वे खड्डे ने, तो उन्होंने तो कहना है हम तक विकास में लैके? देखो जो कांग्रेस की गौरमेंट बनी पिछली बार उदों चार साल तक बीजेपी का बोर्ड सीगा, और जदों नगर कौंसल कांग्रेस का बोर्ड बनिया मैनू सत्ता पक्ष के रह के लगभग 10 महीने बतौर प्रधान के तौर पर काम करने का मौका मिलया। मैं शहर का कोई यहोजा कोना नहीं छड़िया बिना भेदभाव के, बिना पक्षपात के मैं जिहड़े सारे वार्डां विच काम कराए है। और ईवन मेरी कोशिश यह रही है जो बीजेपी के उस वार्ड बीजेपी का MC है तो मैं टप्पा भी उन्होंने मरवाया, इतों साफ हूँ कि मैं बिना पक्षपात तो काम किया है। तो ठीक है हुण एक करी सरकार बदल गई, इन वास्ते अगर असी डिवेलपमेंट नूं जारी रखना है तो सरकार का सहयोग भी जरूरी होंगे। असी सरकार तो फंड्स नहीं मंगते, साढ़े को फंड की कोई कमी नहीं है, ठीक है, पर सानू जिहड़ा है सहयोग चाहिए। और उस मुद्दे पर असी हुणे थोड़ी देर पहला ही मैडम DC नूं मिल के आए हैं, सारे MC इकट्ठे होकर जस्ट 10-15 मिनट पहला असी उन्होंने भी यह गल कही है कि जिहड़े शहर दे विच जिहड़े काम है वह बिना भेदभाव के शुरू कराए जाए, पिक एंड चूज करके जिहड़ा है कोई अजिहा काम ना किया जाए जिन्हे नाल दूसरे वार्ड के MC नूं मुश्किल का सामना करना पवे। और पिछले करीब 10 महीने तो आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार है, मैं ताही तुहानू कह रहा कि जिथे नगर कौंसल ने काम करना है उत्थे नाल सरकार दा सहयोग कोऑपरेशन जरूरी है। सलेम शाह रोड है, सराफा बाजार रोड है, विजय कलोनी विजय छावड़ा कलोनी रोड जाती है, कुछ गलियां सड़क बनने वाली ने, क्योंकि मेरे को टाइम सिर्फ 10 महीने का सी, 10 महीने मैं वार्डा दिया जिहड़ियां गलियां सी उन्हां नूं मैक्सिमम जिहड़ा मैं उन्हां नूं डिवेलप कराया है। की लगता तुहानूं हुण किन्ना समां होर लगेगा, लोकां नूं जो परेशानी आ रही किन्ना टाइम होर झेलनी पवेगी? देखो मैं तुहानूं पहले ही बेनती कीती है सरकार दा वी जिहड़ा है इस सानूं कोऑपरेट करे, साडे कोल फंड्स दी कमी नहीं है, साडे कोल मैन पावर दी कमी नहीं है, पर सानूं सरकार वल्लों कोऑपरेशन मिले असीं काम जल्दी शुरू कर देंगे। कह रहे हो फंड की कमी नहीं, ईओ साहब कह रहे हैं कि साढ़े को बजट नहीं है? नहीं, देखो इस तरह 45 लाख रुपए का असी सीवरेज डिसिल्टिंग का काम करवाया, इस तो अलावा सरकार तो बाद असी करीब करीब 3-4 एरिया विच काम कराया, असी सरकार तो कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है डिवेलपमेंट का, यह सारी नगर कौंसल की जी सैल्फ अक्वायर्ड फंड से जिन्हों के नाल असी डिवेलपमेंट का काम करा रहे हैं, अभी भी साढ़े को पैसे की कोई कमी नहीं। तो दोस्तों तुसी अज फाजिलका तो ग्राउंड रिपोर्ट देखी है, फाजिलका दी सड़कां ते किस तरह खड्डे बन चुके ने, मैं एक बार फिर तो तुहानू तस्वीरां दिखाना चाहांगा जो इत्थे फाजिलका दी सड़कां ते खड्डे बने हुए ने, तो मैं कैमरामैन नूं कहांगा नीचे जी तुहानू तस्वीरां दिखाण, काफ़ी जिहड़े की है वड्डे वड्डे खड्डे, काफ़ी वड्डे वड्डे खड्डे तुसी इह देख रहे हो। तो फाजिलका शहर दीआं सड़कां दीआं तस्वीरां तुहानू अज दिखाईआं गईआं ने, जो खड्डे ने तुसी देख सकदे हो, व्हीकल गड्डी आई है हुण किस तरह खड्डे दे विच्चों लगभग जिहड़ा की है अद्धे फुट दा जिहड़ा खड्डा है उहदे विच्चों गुजर रही है। तो यह तस्वीरां तुहानूं दिखाईआं जा रहीआं ने फाजिलका RB लाइव मीडिया ग्राउंड रिपोर्ट तुहानूं अज दिखाई जा रही है फाजिलका तो। इस मुद्दे ते असीं नगर कौंसल वल्लों किस तरह के कामकाज किए जा रहे ने उहदे ते वी गलबात कीती, तो देखण वाला होर किन्ना चिर तुहानूं इह समस्या झेलनी पै सकदी है। तो RB लाइव मीडिया से तुहानू इसे तरह होर भी जिहड़ियां अपडेट होया करनगियां लैके हाजिर होंदे रहांगे। मैं सनी दूमड़ा।